आप एक बार जोरदार तालियां इनके उत्साह के लिए, इस प्रयास के लिए बजाएं। और आइए अब मैं अपने अधिकार का थोड़ा सा एक प्रयोग करता हूं और मैं मंच की तरफ आना चाहता हूं सर। और मैं निवेदन करता हूं आज के सृजन युवा सम्मान से सम्मानित आदरणीय डॉक्टर मानसी द्विवेदी जी से कि वो आएँ और अपना काव्य पाठ करें। जोरदार तालियों से आप उन्हें माइक तक आमंत्रित करें। डॉक्टर मानसी द्विवेदी जी। इस गौरवशाली मंच को प्रणाम करती हूँ, आप सभी को प्रणाम करती हूँ। आदरणीय अस्थाना जी, मुकुल जी, क्योंकि अस्थाना जी, निर्भीक भाई, क्षितिज भाई, हमारे बहुत सारे छोटे भाई भी हैं, और दीदी रंजना जी, संध्या दी को, सबको यथोचित प्रणाम करती हूँ। और आप सभी को स्पेशली सर्वेश जी को आभार व्यक्त करती हूँ कि इन्होंने मुझे इस योग्य चुना। मैं अपना एक मुक्तक प्रस्तुत करती हूँ, सुनिएगा। मैं हूँ कुसुम गुलाब का कांटों पे खिली हूँ, मैं हूँ कुसुम गुलाब का कांटों पे खिली हूँ, धरती हूँ आंधियों से तिल भर न हिली हूँ, धरती हूँ आंधियों से तिल भर न हिली हूँ। जाने कहाँ की हिम्मत है मुझ में खुदाया, जाने कहाँ की हिम्मत है मुझ में खुदाया, हर चक्रव्यूह तोड़ के मंजिल से मिली हूँ, हर चक्रव्यूह तोड़ के मंजिल से मिली हूँ। मेरी जो पुस्तक है दरकती दीवार, वो मेरे इस छोटे से जीवन का पूरा सारांश है। वो सिर्फ एक कविता नहीं है, मेरा भोगा हुआ सत्य है। और इसी क्रम में मैं अपने एक गीत से रूबरू करवाती हूँ। तुमने मजबूर ही इस तरह कर दिया, तुमने मजबूर ही इस तरह कर दिया, दूर रहने का हमने इरादा किया, तुमने मजबूर ही इस तरह कर दिया। इसका बंद सुनेगा कि हाथ तुमने मिलाया उन्हीं से सदा, जिनकी नजरों को थे हम गवारा नहीं, हाथ तुमने मिलाया उन्हीं से सदा, जिनकी नजरों को थे हम गवारा नहीं। डूबती नाव से चीखते हम रहे, डूबती नाव से चीखते हम रहे, कैसे ये कह दिया कि पुकारा नहीं। डूबती नाव से चीखते हम रहे, कैसे ये कह दिया कि पुकारा नहीं। रास आई समर्पण की बातें नहीं, रास आई समर्पण की बातें नहीं, या कि एतबार हमने ज्यादा किया, तुमने मजबूर ही इस तरह कर दिया, दूर रहने का हमने इरादा किया, तुमने मजबूर ही। इतनी मायूसियाँ, इतनी खामोशियाँ दे दिया क्यों भला उम्र भर के लिए, इतनी मायूसियाँ, इतनी खामोशियाँ दे दिया क्यों भला उम्र भर के लिए। दिल की नाजुक रगें टूटने सब लगी, हम सफर ना कोई इस सफर के लिए। उसके बाद भी ये जज्बा
देखिएगा कि हाथ की इन लकीरों से लड़ जाऊंगी, हाथ की इन लकीरों से लड़ जाऊंगी, मुझको जीना भी है खुद से वादा किया, तुमने मजबूरी इस तरह कर दिया, दूर रहने का हमने इरादा किया। इसका अंतिम बंद सुनिएगा कि मौन अधरों की भाषा न समझे कभी, कैसे निर्मम रहे मेरे प्रति इस कदर, मौन अधरों की भाषा न समझे कभी, कैसे निर्मम रहे मेरे प्रति इस कदर, हाय संवेदना तुमको छू ना सकी, दम निकलने से पहले कतर डाले पर, हाय संवेदना तुमको छू ना सकी, दम निकलने से पहले कतर डाले पर, रंग से थी भरी जो कभी जिंदगी, रंग से थी भरी जो कभी जिंदगी, इसके हर पृष्ठ को तूने सादा किया, तुमने मजबूरी इस तरह कर दिया, दूर रहने का हमने इरादा किया, तुमने मजबूरी। इसके बाद एक और पढ़ दिया, एक मैंने स्पेशली अपने पापा के लिए लिखा है कि छोटी थी तो ही अच्छा था, आखिर बड़ी हुई क्यों पापा, छोटी थी तो ही अच्छा था, आखिर बड़ी हुई क्यों पापा, वो घर की छोटी अंगनैया बाबा लेते रोज बलैया, वो घर की छोटी अंगनैया बाबा लेते रोज बलैया, भैया के कंधे से लद कर जीने पर चढ़ने की जिद कर, अम्मा के सीने से लग कर सोने के सुख से क्या बढ़कर, कुछ ना होकर भी सब कुछ थी मालिक बनकर ही रहती थी, कुछ ना होकर भी सब कुछ थी मालिक बनकर ही रहती थी, कोई चपल चंचला कहता कोई बहता झरना कहता, मैं पंछी उन्मुक्त गगन की रहती थी बस अपने मन की, और मेरा मेरा ही होता था बाकी सब हिस्सा बढ़ता था, मेरा मेरा ही होता था बाकी सब हिस्सा बढ़ता था, और जब मिलती फटकार तुम्हारी माँ का प्यार हमेशा भारी, जाने फिर कब बड़ी हो गई सच दुल्हन सी खड़ी हो गई, साड़ी बिंदी सिंदूर तासा रिश्तों की बदली परिभाषा, और जो तुमसे लग के रोई थी, जो तुमसे लग के रोई थी, जड़वत खड़ी हुई क्यों पापा, छोटी थी तो ही अच्छा था, आखिर बड़ी हुई क्यों पापा, बहू बनी बेटी से आकर, बहू बनी बेटी से आकर सब खोया कुछ भी ना पाकर, और अंतस में दर्द समेटे कहते भी तो किससे कहते, आज चंचला बस चुप चुप सी अनुभव की पीड़ा में धुत सी, साड़ी बिंदी सिंदूर पहने नक्श तक गहने ही गहने, फिर भी मन खंडहर हो जाता राजमहल में घर ना पाता, बहू बनी बेटी से आकर, बहू बनी बेटी से आकर सब खोया कुछ भी ना पाकर, और अंतस में दर्द समेटे कहते भी तो किससे कहते, आज चंचला बस चुप चुप सी अनुभव की पीड़ा में धुत सी, साड़ी बिंदी सिंदूर पहने नक्श तक गहने ही गहने, फिर भी मन खंडहर हो जाता राजमहल में घर ना पाता, ना अपना सा लगता कोई ना जाना पहचाना कोई, सबकी सुनना कुछ ना कहना बस सबकी हाँ में हाँ करना। एक जो नई नई बहू आती है वो सबकी सुनना कुछ ना कहना बस सबकी हाँ में हाँ करना, दूर हुए मेरे सब अपने वो बचपन के झूठे सपने, जिसमें अपने घर होती थी मर्जी से जगती सोती थी, अम्मा की उंगली होती थी पापा का संबल होती थी, भैया का भी काम बटाती भाभी की बिटिया बन जाती, भैया का भी काम बटाती भाभी की बिटिया बन जाती, इतना भी क्यों दूर कर दिया रहने को मजबूर कर दिया, इतनी उम्र जहाँ काटी है उसकी याद भुलाऊं कैसे, आज मिले जो नए लोग उन पे अधिकार जताऊं कैसे,
और घूंघट में अक्सर रोती हूँ, बाहर मुस्काती आती हूँ, याद बहुत जब भी आती है, भीड़ में तन्हा हो जाती हूँ। और जो सबसे लड़ती रहती थी, जो सबसे लड़ती रहती थी, खुद से लड़ी हुई क्यों पापा? छोटी थी तो ही अच्छा था, आखिर